आज हम बात करेंगे सांस के अमराज और उनके जो डायग्नोसिस के लिए जो ब्रीदिंग टेस्ट होते हैं उनकी। ब्रीदिंग टेस्ट इसी तरह फेफड़ों के अमराज की तशख़ीस के लिए ज़रूरी हैं जिस तरह दिल के अमराज के लिए ईसीजी, एको की, एंजियोकार्डियोग्राम की ज़रूरत होती है। ब्रीदिंग टेस्ट के अंदर हम मेजर करते हैं कि आपकी लंग कैपेसिटी कितनी है, कितनी अफेक्ट हुई है, डिज़ीज़ की जो बीमारी की शिद्दत कितनी है, और सबसे इम्पॉर्टेंट कि हम उसको जो है ना उसकी जो ट्रीटमेंट है वो उसके हवाले से उसी शिद्दत के साथ करें जिस किस्म की शिद्दत है, ताकि हम आपके जो फेफड़ों की जो लंग हेल्थ को इम्प्रूव कर सकें।